दोस्तों अगर आपके पास भी Realme Narzo 50 है और दोस्तों मसला ये हो रहा है कि आपके साथ आप कुछ भी कीबोर्ड पे टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो वर्ड कंप्लीट कर देता है, या आप टाइप पुश करना चाहते हैं और टाइप कुछ हो अलग ही हो जाता है। तो दोस्तों कीबोर्ड की कैसे सेटिंग करनी है आपको आसान से सेटिंग बताऊंगा। आपने अपना जो है कीबोर्ड ओपन कर लेना है। ओपन करते ही दोस्तों आपने कुछ भी टाइप नहीं करना, ये डायरेक्ट ऊपर ही ऑप्शन आएगा सेटिंग्स का, इस सेटिंग्स में आना है आपने। उसके बाद दोस्तों आपने आना है टेक्स्ट करेक्शन में। यहाँ पे दोस्तों ऑटो करेक्शन को ऑटो करेक्शन को ऑफ कर देना है। ऑटो कैपिटल को भी दोस्तों ऑफ कर देना है हमने। उसके बाद दोस्तों वापस आना है एडवांस सेटिंग्स में, यहाँ सब फिक्स है। दोस्तों ये छोटी सी सेटिंग है, अगर आप कर लेंगे आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। दोस्तों वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।